13 पॉइंट रोस्टर के विरोध में विपक्षी पार्टियों ने किया भारत बंद आंदोलन। इनका कहना था कि सरेआम आरक्षण की उड़ाई जा रही है धज्जियां। भारत के सभी हिस्से में विपक्षी पार्टियों के द्वारा जिस तरह भारत बंद बुलाया गया, उसी तर्ज पर जमुई जिला मुख्यालय एवं जिले के सभी प्रखंड मुख्यालयों में सभी विपक्षी पार्टियों के द्वारा बंद आंदोलन किया गया, जिसमें इन्होंने जातिगत आरक्षण को रद्द कर जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी की तर्ज पर स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय में प्रोफेसर बहाली में 13 पॉइंट रोस्टर सिस्टम को समाप्त कर 200 पॉइंट रोस्टर लागू करने की मांग की। जमुई से संवाददाता लालू यादव के साथ अभिषेक कुमार की रिपोर्ट, हिंदी समाचार। को निरस्त करे, भारत सरकार जिसकी जितनी जनसंख्या बाहरी उसकी उतनी हिस्सेदारी की व्यवस्था करे। भारत सरकार उन आदिवासियों की जमीन, जिन लोगों की जमीन 12 लाख आदिवासियों को जमीन से बेदखल करके उनको जमीन वापस करे। इन सारे मुद्दों के लिए हम भारत के लोग आज जमीन पे हैं, सड़क पे उतरेंगे। और इस भारत बंद से सरकार को अगर इस सुनवाई नहीं हुआ तो आगे क्या करने का साजिश? देखिए, सरकार अगर अभी तो हाल फिलहाल में कुछ दिन के बाद लोकसभा चुनाव होने वाली है, लोकसभा चुनाव में हम लोग कोई आंदोलन कर नहीं सकते, तो उनके हमने कहीं ना कहीं किसी पार्टी से कहीं ना कहीं हम लोग विरोध करते हैं। लेकिन अगर ये नहीं हुआ तो 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद हम लोग पूरे भारत को बंद करेंगे पुनः, और उसमें जन आंदोलन भी होगी। और उस आंदोलन में हम लोग आज ही तय करते हैं कि ये भी आज इसी बंद के जरिए कहते हैं कि 2019 में भाजपा की सरकार दोबारा नहीं बनेगी।